गया। यही ना ठीक अगर ये ग्रिल टूट गया अगर जो ये ग्रिल टूट गया तो मेरे डरे से एक छप्पा मारे उस दिन इससे जांच होता है सर, कमजोर तो नहीं हुआ है ग्रिल। जांच इन लोग ये करते रहता है। पंखा जानते हैं 1 जनवरी को क्या किया? राजीव नाम है, क्या नाम है उसका, डायरेक्टर साहब जो है रिकॉर्ड वाला में पैसे निकल के चले गए, उनको अटैक कर राजीव वर्मा। और कोई दिक्कत नहीं ना गुलाब दोनों के काली पर हाथ रख उधर से जाके अंदर में जाओ, अंदर में तुम्हारा हमेशा के लिए फोटो खींच देगा ही। हमको लगता है सर एक करने जा रहे हो, यही है दर्शक।
बोलो कुछ तुम भी, क्या दिक्कत है? गर्मी में व्यवस्था ठीक रहता है ना? हैं? अंदर में जाके सोचना पड़ेगा। गर्मी में का रहता है, ठीक रहता है। चलो चलो ठीक है, पहुँच हिला दिए, समझ गए। लगाएगा तो उसका लगाएगा। गर्म महसूस होती है उस प्राकृतिक सिस्टम, जैसे स्पॉटेड डियर है या कृष्ण गिरिज है वहाँ। चलो आप पकड़ा मत। आओ आओ आ जाओ। इसमें नहा रहा था, समझे ना? पहले जाके चुपचाप आके स्टॉप हो गया। सब कुछ एक गिलास खिला दिया है कि किचन वाला किचन ऐसा सब कुछ है। आप कुछ खाने का तो सरकार यही काम करेगी, आउटसोर्सिंग करके कर देगी। वहाँ बात हो रहा है आउटसोर्सिंग करने की, सरकार वही सस्ता करेगा। इतना एरिया सफाई सुथरा का पैसा ले अपने चाहे ना लेबर और अपना देख देख करेंगे। देख के खकुआ रहा है हमारा।